साथियों, आज हम दोनों बहन भाई सोचे क्यों ना मेकअप ऑर्गेनाइजर बनाई जाए, क्योंकि जब भी मैं किसी भी काम से बाहर जाती हूँ मुझे मेकअप करने में बहुत ही दिक्कत होती है और 1-2 घंटे कब बीत जाते हैं पता भी नहीं चलता है और मैं जिस काम के लिए बाहर जा रही होती हूँ वो काम अधूरा ही रह जाता है। इस समस्या को सोचकर मैं अपने भाई से आकर बोली, भैया मुझे एक मेकअप ऑर्गेनाइजर ला कर दो। वैसे मैं भैया से एक बार बोली तो फिर भैया भी मेकअप ऑर्गेनाइजर बनाने को राजी हो गए। वैसे भैया का मेकअप ऑर्गेनाइजर से दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, तो अब हम दोनों भाई बहनों की मेकअप ऑर्गेनाइजर बनकर तैयार होने वाली है। लेकिन उसे देखने से पहले रुक जा बच्चे, तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर ले, मैं तुझे माला माल कर दूंगी, ये मेरी वचन है। तो लास्ट में भैया ने बहुत ही सुंदर मेकअप ऑर्गेनाइजर बना दी और ये वीडियो हेटल आर्ट चैनल से ली गई है। जाकर वीडियो को देख लो और चैनल सब्सक्राइब कर लेना।